हेलो फ्रेंड्स, तो आज ये चिक्स आ गए हैं देसी। और अभी ये इन्होंने जो है ना, इनको मैंने फीड डाली है और अभी ये नीम गर्म पानी है। अभी मैंने फ्रेश डाल के इनको रखा है। और अक्सर लोग जो है ना तैयार नहीं करते। मैं अभी इसके पास ही बैठा हुआ हूँ। जैसे मुझे लगेगा इन सामने थोड़ा थोड़ा पानी पी लिया, मैं इस गैलन को बाहर निकाल लूँगा। अक्सर लोग पड़ा रहने देते हैं, उससे नुकसान होता है। ये नीचे जो है ना सारे वो कीचड़ हो जाता है और ये उसमें भीग जाते हैं और इनको सर्दी लग जाती है। ये आपने इसका लाजमी ध्यान रखना है।